Hello everyone, this is Krishna Mukherjee and welcome back to my channel. So as I promised in my last video, ki next vlog mein main apni lipstick collection dikhaungi aap sabko. So today I'm gonna show you all my lipstick collection. So are you ready guys? Because I am really excited about this one. गाइस नो दैट मुझे मेकअप का इतना कोई शौक नहीं है. मैं काफ़ी सारे अपने ब्लॉग्स में बता चुकी हूँ कि मुझे मेकअप का इतना ज़्यादा शौक नहीं है. तो मेरे पास मेकअप जो है वो हार्डली है, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत लिपस्टिक्स हैं जो मैं आपको अब दिखाने वाली हूँ. सो आई एम गोना शो यू माय फर्स्ट लिपस्टिक. तो मैं ज़्यादातर मतलब पिंक टोन यूज़ करती हूँ, लाइट पिंक, डार्क पिंक एंड न्यूड पिंक. तो मैं ये सारे टोन्स यूज़ करती हूँ. सो आई एम गोना शो यू ऑल माई लिपस्टिक. माई फर्स्ट लिपस्टिक इज दिस वन. This is from Bobbi Brown. It's beaten peach. And this is the shade. मैं mostly अपना यही वाला shade जो है वो use करती हूँ. And it's really nice. So I mostly use pink shades. I don't know if you guys have noticed or not, but I feel मेरे complexion पे pink बहुत ज़्यादा suit करता है. It gives me that glow. Pink में dark हो गया, light हो गया, nude हो गया. So yes. I mostly apply these shades. So the shade which I'm wearing right now is from Nykaa. So randomly I went to Nykaa store and वहाँ पे किसी ने lip shade लगाया हुआ था. And then I was like, dude, I need to know कि आपने कौन सा lip shade लगाया है, because it was looking so nice. So this is from Nykaa. This is Jade Rose 11. लिप क्रेयॉन जेड रोज 11, बट मैंने इसके साथ एक और लिपस्टिक मिक्स की है. सो मैंने नायका की उस लिपस्टिक के साथ ये लिपस्टिक यूज़ की है. दिस इज़ फ्रॉम जिवॉन्शी एंड दिस शेड इज़ ब्यूटिफुल. लाइक वो थोड़ा डार्क लग रहा था तो मैंने उसको थोड़ा सा लाइट करने के लिए ये ऊपर लगा लिया था. एंड दिस शेड इज़ माई फेवरेट, लाइक वन ऑफ माई फेवरेट, नॉट फेवरेट. So this shade is again from Givenchy and this is a little peachish orange shade में है थोड़ा सा. And this is little darker. तो मैं क्या करती हूँ, मैं ऊपर लगा के उसको फिंगर से अपना रब कर देती हूँ और इधर उधर लगा लेती हूँ, तो वो थोड़ा नॉर्मल लगता है. लेकिन अगर आपको डार्क लगाना है तो आप ऐसे भी लगा सकते हो. बट दिस शेड इज़ रियली नाइस. दिस शेड इज 35 रूज इन थाई, INITIE. I don't know if I'm pronouncing it right or not, but okay, let's see the next one. So this shade is from Valentino. This my friend got from Bangkok and ye shade mujhe bahut pasand aaya tha. I wanted it so bad to maine isko usse mangwa liya tha. This is like this, thoda sa pinkish reddish tone hai. Shade is really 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 nice and mujhe iska jo packaging hai wo bahut pyara laga. It's really sexy. Ye shade hai Rosso Valentino matte lipstick. So next we have is from Christian Dior. This shade is Rouge Dior 772 classic. This shade is pinkish, ekdam nude pinkish type mein hai. I don't know, in front of the light it is looking darker, but this is very light and very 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 nice color. And like if you guys are going out daytime mein, to this is the best lipstick. So this lipstick is again from Christian Dior and this is Rouge Dior 277 OC satin, and this is like a proper pink shade. एंड आई डोंट नो, जब भी मैं इसको लगाती हूँ ये हल्का सा ग्लिटर सा आता है इसमें. एंड आई रियली लाइक दैट. एंड दिस वन इज फ्रॉम मैक, बहुत ही पुरानी लिपस्टिक है. अगेन दिस मजंटा. एंड लाइक वेन एवर यू वेयर इंडियन और यू गोइंग फॉर अ वेडिंग और समथिंग, ऐसे भी नॉर्मल कहीं मतलब हल्का आई मेकअप करके यू कैन वेयर दीज डार्क शेड्स. एंड मुझे बहुत टाइम हो गया मैंने डार्क शेड लगाया नहीं है, बट आई वुड वॉन्ट टू नाउ. दिस इज लुकिंग वेरी प्रिटी. This shade is 920 Velvet Punch Powder Kiss Lipstick. Okay, this is again from MAC. This shade is 402 French Silk Love Me Lipstick. And look at this shade. This is so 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 nice. ये दिखने में ऐसा अगेन इसमें डार्क लग रहा है, बट वेन यू अप्लाई इट लाइक योर मेकअप हैज टू बी लाइक फ्लॉलेस. और आईज थोड़ा डार्क कर सकते हैं बिकॉज दिस लिपस्टिक इज़ वेरी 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 लाइट,
बहुत कम दिखता है एंड दिस इज़ ब्यूटिफुल. और ये मैं अपनी बहन से मारी है. मैं आई एम वाई एम टॉकिंग लाइक ऑरी. मैंने अपनी बहन से मारी है ये लिपस्टिक. यस आई चुराओ पाई इट फ्रॉम माई सिस्टर. नेक्स्ट इज अगेन फ्रॉम मैक. मैक की लिपस्टिक्स आर टू गुड यार. दिस इज 608 मेहर. लाइक लड़कियों, अगर तुम्हारे पास मेहर नहीं है तो मेहर है ही नहीं, भगवान की मेहर ही नहीं है. पता नहीं क्या बकवास कर रही हूँ, बट आई थिंक गर्ल्स मेहर जो शेड है ना, इट इज़ अ मस्ट हैव शेड. मेहर शेड इज ब्यूटिफुल. लाइक इट्स नाइस. लाइक आई डोंट नो फॉर सम रीज़न स्क्रीन पे सब एक जैसे ही शेड लग रहे हैं, बट दिस शेड इज लाइक अमेजिंग. आई थिंक ये मेरी चौथी पाँचवीं लिपस्टिक है मेहर की. दिस इज़ टू गुड. ज़्यादातर शूट्स में मैं यही यूज़ करती हूँ मेहर, बिकॉज ये बहुत हल्का सा नज़र आता है एंड शूट पे ज़्यादा डार्क लगाओ तो डजेंट लुक नाइस ऑन स्क्रीन, तो मैं ये वाला लगाती हूँ. अगेन दिस वन इज़ फ्रॉम मैक ओनली. दिस इज़ 925 माराकेश मेयर पाउडर के लिपस्टिक. MARAKESH माराकेश मेरे. माराकेश मेरे की मतलब क्या आप लिखते हैं यार ये लोग. अगेन दिस इज डार्क पीच ब्राउन, ऐसा कुछ एक टोन है. मतलब ये आई लव दिस शेड. मैंने ये शेड इतना ज़्यादा लगाया नहीं है, बट आई लव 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 दिस शेड. एक्चुअली मुझे भाई अब ऐसा हो रहा है कि यू नो आई शुड गो आउट मोर ऑफ्टन एंड आई शुड यू नो वेयर ऑल दिस लिपस्टिक. सो दिस इज अगेन फ्रॉम क्रिश्चियन डियोर. इट्स अ कलर्ड लिप बाम. दिस इज रूज डियोर 450 अल्ट्रा लाइवली. एंड इफ यू कैन सी दिस इज अगेन लिटल ऑरेंजिश पीचिश. मतलब लाइट, एकदम लाइट. मतलब अगर आप लिप्स पे लगाओगे तो बहुत कम नज़र आएगा और बिल्कुल नेचुरल लगेगा. ऐसा लगेगा कि लिटरली आपके लिप का कलर है ये. दिस वन इज ऑल्सो वन ऑफ माई फेवरेट. दिस इज फ्रॉम बॉबी ब्राउन एंड दिस इज द शेड. पिंकिश में है, एक जैसा लग रहा है, बट या दिस शेड इज लिटिल डिफरेंट. लगाने के बाद थोड़ा सा हल्का सा पिंक, हल्का सा रेड, ऐसा कुछ टोन आता है. एंड दिस शेड इज क्रश्ड लिप कलर बेब. BABE बेब. क्रश्ड लिप कलर बेब. एनास्टासिया डस्टी रोज सैटिन लिपस्टिक. एंड दिस शेड इज अगेन रियली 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 नाइस. आई लव दिस शेड. रूपा लाइक इट सो मच. उसने मुझे बोला भी था कि मतलब यू नो लिप शेड बहुत अच्छा है. फिर मैंने सोचा भी कि मैं दे दूँ, पर मैंने क्यों नहीं दिया मुझे समझ में नहीं आई. एंड दिस वन लिपस्टिक जिसके बारे में मैंने इतना सुना था कि इट्स अ मस्ट हैव, होना चाहिए, पर पता नहीं, मतलब आई डोंट नो. आई लाइक आई टोल्ड यू गाइज कि जब तक आपकी स्किन एकदम फ्लॉलेस नहीं होना, तब तक वो जो ब्राउनिश न्यूड जो टोन है ना, वो इतना सूट नहीं करता. मतलब आई डोंट नो, दिस इज व्हाट आई फील. सो दिस इज पिलो टॉक फ्रॉम शार्लेट. नो डाउट इट्स वेरी नाइस. जब मेरा एकदम मेकअप अच्छा से हो रखा हो, सेट हो रखा हो, तब मैं यूज़ करती हूँ. अदरवाइज आई डोंट नो, मुझे इतना पसंद नहीं है. बट या इट इज़ नाइस. दिस शेड इज रियली नाइस. दिस इज आलिया भट्ट फेवरेट शेड. लाइक मैं कितने भी वीडियोस देखती हूँ, मोस्ट ऑफ द सेलेब्स दे यूज दिस शेड. पिलो टॉक फ्रॉम शार्लेट. दिस इज अगेन फ्रॉम जिवांशी. इट्स अ लिप बाम एंड द शेड इज रोज परफेक्टो 201 एंड दिस इज पिंक इन कलर. एंड जब भी मैं ये लिप बाम लगाती हूँ, एक लाइक वो ठंडा ठंडा फील होता है ना, लाइक एकदम मिंटी फील होता है और पूरे लिप्स आपके ठंडे हो जाते हैं. सो आई लव इट. दिस इज फ्रॉम स्मैशबॉक्स. दिस शेड इज आई लव दिस शेड. मैं जब भी ये लिप शेड लगाती हूँ, मुझे हर कोई मैसेज करता है, DM करता है, मेरी इंस्टा पे कॉमेंट करता है कि ये कौन सा लिप शेड जो आपने लगाया है. सो दिस इज फ्रॉम स्मैशबॉक्स. दिस लिप शेड इज गुलाबे. सो दिस इज लाइक गुलाबे नहीं है, बट गुलाबे. लव दिस शेड. I can say this is one of my favorites. This is from Guerlain. कुछ बचा नहीं है इसमें, बस इतना सा ही अंदर से है, तो मैं लिटरली फिंगर डाल के इसको लगा लेती हूँ. बिकॉज Guerlain में ये जो शेड थे, कुछ शेड्स हैं जो अब नहीं आते हैं एंड आई रियली मिस देम. मतलब मैंने लिटरली इसको यूज़ नहीं किया है, मैं इसको ब्रश से या फिंगर से ऐसे ऐसे यूज़ करती हूँ. द शेड वॉज सो ब्यूटिफुल. लाइक मेरा जो लास्ट शो था, मोस्टली
मोस्टली मैंने पूरे अपने शो में 7 महीने 8 महीने मैंने सिर्फ ये वाला ही शेड यूज किया था. दिस इज सो फ्रीकिंग ब्यूटिफुल. ये जो है गर्ना की लिपस्टिक्स जो है वो ऐसे आती हैं एंड यू हैव टू बाई दिस एंड इट हैज़ अ स्मॉल मिरर ऑल्सो. सो ये ऐसे ऐसे बंद हो जाती हैं. इट्स लाइक टू गुड, इट्स सेक्सी. सो इसको यहाँ से ऐसे निकालो, ये मिरर अपने आप खुल जाता है एंड यू जस्ट लुक एट द मिरर एंड अप्लाई द लिपस्टिक. सेक्सी राइट. एंड ये जो शेड है, अगेन आई डोंट नो विच शेड इज दिस, बट अगेन इट्स लाइक न्यूड पिंक शेड विच इज़ लाइक. एंड अगेन उन लोगों ने ये डिसकंटिन्यू कर दिए हैं, अब ये नहीं आते हैं ये वाले शेड्स, तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है बताने का, बट दिखा दिया. लाइक आई रियली लाइक दिस फ्रॉम बॉबी ब्राउन. दिस शेड इज ऑल्सो रियली गुड. लाइक वॉट आई डू इज मैं इसके नीचे हल्की सी पिंक लिपस्टिक लगा लेती हूँ मैट, एंड देन ऊपर मैं ये हल्का सा लगाती हूँ तो वो थोड़ा ग्लॉसी इफेक्ट सा आता है. दिस इज हिप्पी शेक, दिस वन फ्रॉम मैक. This shade is Lip Density Lipstick Postmodern. This is from Milani. I got it from Nykaa. This lipstick जिस दिन मैं ये लेने गई थी तो वहाँ पे जो वो लड़की थी उसने ये दोनों मिक्स करके लगाए थे. एंड ये वाला लिपस्टिक जो आप दिखने में बहुत डार्क है, बट अगर आप इसको अकेले लगा के हल्का सा अपने फिंगर से इसको थोड़ा ऐसे रब कर लोगे ना तो बहुत ही नेचुरल लुक आता है. उसके ऊपर ये वाला शेड लगाओ एंड पेपर लेके जस्ट डैप. दिस शेड इज 210 नायलॉन. ब्यूटिफुल शेड एंड वेरी चीप गाइज, वेरी चीप. आई थिंक ये मुझे किसी ने दिया था. एज आई टोल्ड यू गाइज कि मैं ज़्यादा ग्लॉसी यूज़ नहीं करती हूँ एंड ग्लिटर तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ. सो दिस इज़ फ्रॉम मैक, समबडी गेव मी. एंड दिस इज A58 बज कट, अगेन समबडी गिफ्टेड मी दिस. This is from US actually, कोई मेरे लिए US से लेके आया था. The shade, अगर if I show you guys, it's like this. It's too dark and वो how do I tell you, थोड़ा metallic सा metallic red type है. I know अगर अच्छे से इसको use किया जाए तो बहुत अच्छा लगेगा, but मैंने एक बार भी इसे use नहीं किया है. This is a lip balm and this is like one of the best lip balm. This is so good. ये आपके lips को hydrated रखते हैं and it has hyaluronic also. This is from by Terry, TERRY, and this shade is called Dare to Bear No. 4. It gives you natural pink shade. बहुत ही प्यारा लगता है and again जैसे ही इसको लगाओ आपके पिंक आपकी जो लिप्स हैं वो एकदम ठंडे हो जाते हैं, एकदम मिंटी सा वो ठंडा हो जाता है एकदम एंड फील्स रियली गुड. सो दिस इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ लिप बाम फ्रॉम क्रिस्टन डियोर एंड दिस इज डियोर एडिक्ट लिप ग्लो 102 मैट रेसबेरी. सॉरी गाइस ये ख़त्म हो गया, मैंने रखा हुआ है इसे क्योंकि मुझे बहुत पसंद है ये वाला शेड तो मैं ब्रश से निकाल के लगा लेती हूँ. मैं कोई चीज़ फेंकती नहीं हूँ, वैसे पूरा वसूल करती हूँ. दीज टू आर माई फेवरेट्स. दीज आर फ्रॉम टू फेस्ड एंड मोस्टली मैं ये वाला यूज़ करती हूँ या फिर मैं ये वाला यूज़ करती हूँ. दिस वन इज क्वीन बी, जो पिंक टोन में है, जो ऑरेंज टोन में है. आई थिंक इट इज समथिंग ड्राइवर, समथिंग ड्राइव ड्राइवर समथिंग. मैं लिंक में डाल दूंगी सिर्फ इसका, बिकॉज बाकी का तो मैंने बता दिया. इसका मैं लिंक में डाल दूंगी. दिस इज़ लाइक टू गुड. लाइक वेन यू पुट दीज टू लिपस्टिक्स ना, मतलब अलग अलग से, तो आपके लिप्स ना एकदम एकदम प्लम्प नजर आते हैं. ऐसा लगता है कि मतलब यू नो आपने लिप जॉब करवाया है. लाइक नॉट इन अ बैड वे बट इन अ गुड वे. लाइक यू नो बहुत सेक्सी लगते हैं आपके लिप्स. एंड दीज टू शेड्स आर फ्रॉम हुडा ब्यूटी एंड हुडा ब्यूटी के ये दोनों शेड्स जो हैं दे आर द बेस्ट सेलर. दिस वन इज बॉम्बशेल एंड अदर वन इज ट्रेंड सेटर. दीज टू शेड्स लाइक बॉम्ब. नेक्स्ट इज दिस ब्राउन. दिस शेड इज रियली नाइस. मैं हल्का सा नीचे पिंक यूज करती हूँ पहले एंड देन इसके ऊपर मैं ये लगाती हूँ. सो आई डोंट नो वो डबल शेड सा आता है तो दिस लुक्स वेरी नाइस. दिस इज फ्रॉम सिफोरा गाइज एंड यस दिस इज
41. I don't know, for some reason मेरी सुबह से ये वाली आँख फड़क रही है, तो पता नहीं अच्छा है कि बुरा है. अच्छा ही है, मतलब अच्छा सोचो तो अच्छा ही है. This is from Swiss Beauty. I don't know, it was really cute. So Chirag got me this and घर पे आया and I was like कि मैंने तो नहीं मंगवाया लिपस्टिक कोई भी. ऑनलाइन शॉपिंग बहुत कम करती हूँ मैं, ज़्यादातर प्रेफर करती हूँ जाके लेना. सो ही यू नो बॉट दिस फॉर मी, उसने कहीं से तो देखा था. एंड लेटर आई यू नो रियलाइज दैट इट इज़ नॉट रियली अ लिपस्टिक बट अ लिप प्लम्पर. तो इसको लगा के आपके लिप्स थोड़े वो टिंग्लिश सी फीलिंग होती है और आपके लिप्स थोड़े से वो हो जाते हैं, प्लम्प हो जाते हैं. So this is really nice. So thank you, Chicky. ये जो है मेरा one of the best, मतलब this I can say कि हाँ ये मेरा favorite shade है. था, पता नहीं अब discontinue किया है कि है अभी तक है Sephora का. But this is number 6. If you buy this shade, you'll thank me later. This shade is too good. And एक ये वाला shade जो मेरा same shade Shireen के पास था कितने time तक, फिर बाद में उसने मुझे दिया था खत्म करके. दिस ऑल्सो समबडी सेंट. ये जो लिपस्टिक है इसका नाम ही नहीं लिखा हुआ, हाई टी 1010 लिखा है इसका नंबर, पर लिपस्टिक का नाम क्या है, आई थिंक रिकॉर्ड ही होगा. आई थिंक कुछ न्यूडिश में ब्राउन टाइप में कुछ है ये शेड, बहुत ही सेक्सी है. आई थिंक रिकॉर्ड का ही होगा, एक साथ ही भेजा था उन्होंने. हाई टी 1010 एंड दिस इज ऑल्सो वन ऑफ माई फेवरेट लिप कलर. ये दिस इज़ ऑल्सो फ्रॉम Sephora एंड दिस इज़ नंबर 67. थोड़ा सा लाइट सा शेड है, इफ़ यू कैन सी, मतलब यू नो थोड़ा ऐसा दिखता है, बट बहुत ही प्यारा प्यारा शेड लगता है ये. सो ये वाला और वो Sephora का दूसरा वाला जो शेड है वो मेरा फेवरेट फेवरेट शेड है. सो दिस शेड इज़ अगेन फ्रॉम Sephora. काफ़ी सारी शॉपिंग की थी तो उन्होंने मुझे छोटू सा ये फ्री में दिया था, इतना सा रह गया. बट दिस इज़ रियली नाइस. मैंने शूट पे ये वाला भी काफ़ी यूज़ किया है. सैटन लिपस्टिक रूज लवर सैटन, पता नहीं क्या नंबर 20 है गाइस. पता नहीं फ्रेंच पीपल यू नो हाउ एवर दे प्रोनाउंस ना, उनका बहुत प्रोनाउंसिएशन थोड़ा ऐसा डर लगता है बहुत ज़्यादा. दिस इज़ फ्रॉम Hermes, इफ यू गाइस कैन सी. एंड ये मैंने बैंकॉक से लिया था. इट्स अगेन ऑरेंजिश, पीचिश ऑरेंजिश, बिल्कुल लाइट शेड है. एंड दिस लुक सो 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 गुड जब मैंने वहाँ पे लगाया ये वाला शेड, बिकॉज बाकी सारे जो शेड्स थे वो बहुत ज़्यादा डार्क थे. सो दिस वॉज द ओनली लाइटर वन, नॉट ओनली बट या दिस वॉज रियली नाइस एंड दिस लुकिंग अमेजिंग. एंड ये है, जहाँ ही लगता है ये तो मुझे, TADELAKT, ओके 16. So this is it guys, this was my lipstick collection. I hope you guys like the video and I hope you guys like my collection also. I know it was mostly pink and but yeah, ये थी मेरी लिपस्टिक कलेक्शन. आप लोग प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए, मुझे बताइए कॉमेंट्स में कि नेक्स्ट वीडियो में किस चीज़ पे बनाऊँ, सो दैट यू नो इट बी ईजी फॉर मी ऑल्सो एंड वट एवर यू गाइज वॉन्ट यू नो यू गेट इट. So yes, thank you for watching my video. If you guys like my video, please subscribe my channel, hit the like button and do share it with your friends and press the bell icon so that मेरी जितनी भी videos आए वो आप लोगों को notification आ जाए that you know मेरा vlog आ गया है. And I hope मेरा जो perfume collection का video था वो आप लोगों को पसंद आया हो. अगर आपने नहीं देखा है तो please go watch that. I love you guys.